हमने नहीं सोचा था कमल खिलाएंगे तो ऐसा हो जाएगा। 11 तारीख को बुलडोजर चला, 12 तारीख को बेचारी हॉस्पिटल गई, सुबह ही गई है और 13 तारीख को खत्म हो गई है। छत तो छीन रही है, जान भी छीन ले रही है। मेरी सहेली थी, उसका तो इस सदमे में जान चली गई, शायद कुछ दिनों में मेरी भी चली जाए। मैं भी इतनी डिप्रेशन में चली गई, मकान तो मिला ही नहीं, सहेली भी चली गई, इन बच्चों का भविष्य क्या होगा इसका टेंशन। को कीड़े मकोड़ी की तरह हम लोगों को फेंक रखा है। हम लोग अभी भी मलबे में पड़े हुए हैं, एक एक करके जाने जाएंगे। अभी मेरी सहेली की गई, अभी मेरा नंबर है। मतलब बीजेपी सरकार पता नहीं एकदम ही निकम्मी सरकार आ गई है, जो गरीबों के पेट में लात मारी है, छत पे लात मारी है, मतलब पता नहीं कहाँ कहाँ लात मारी है।